बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बना रहे हैं बच्चों के लिए बूस्टर। नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए बेहतरीन होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये तकरीबन 10 से 15 ग्राम अदरक बारीक बारीक काट के, और उसके बाद इसमें 4 इलायचियां डाल दी जाएं। इलायचियां अच्छी सेहतमंद तोड़ के डालें ताकि उनका जूस निकल जाए। और तकरीबन 2 कप कहवा के लिए 6 लौंगे डाल दें। और ये है दालचीनी, ये एंटीबैक्टीरियल होती है, सारी गला साफ कर देती है। और ये तकरीबन इतनी थोड़ी सी दालचीनी डाल दें, 2-4 ग्राम के करीब। और सबसे मेन चीज जो है अभी इसमें बाद में डाली जाएगी जब ये पूरा बॉईल हो जाएगा, सबसे अच्छा काम है उसका। अच्छा जी, ये है मोलाइटी। मोलाइटी का नाम तो सुना होगा आपने, लेकिन ये है साबुत मोलाइटी। ये तकरीबन इतना 2 इंच का टुकड़ा 2 कप के लिए काफी है। ये खांसी में सबसे ज्यादा अफाका देती है। किसी भी किस्म की खांसी होगी इंशाल्लाह दवाई से ज्यादा तेज असर करेगी ये। लेकिन आपने इसको लेने के बाद कम से कम 2 घंटे कुछ पीना नहीं है, खाना नहीं है, ताकि ये अपना काम करती रहे। पूरा गला आपका एंटीबैक्टीरियल हो जाएगा। अब इसमें हमारे बॉईल आ गया है, ये हल्का सा कलर आ गया। अब हम इसमें डालेंगे मोलाइटी। अब ये देखिए इसमें बड़ा खूबसूरत सा कलर आ जाएगा, गोल्डन कलर। और जब आप इसको पकाएंगे, आप इसको जब तक पकाते रहेंगे, ये देखें मोलाइटी से ही इसका कलर चेंज हो गया, ये खूबसूरत सा गोल्डन कलर हो गया। अभी हमने 4 कप पानी रखा था, ये जब पक के 2 कप हो जाए तकरीबन, तो आप इसको उतार लीजिएगा। और अगर ज्यादा अच्छा रिजल्ट चाहिए आप इसमें 1 चम्मच शहद डाल लें। डायबिटिक हैं तो शहद ना डालें, आप ऐसे भी पी लेंगे तो आपको बहुत फायदा देगा इंशाल्लाह। दवाई से ज्यादा तेज असर करेगा। और इसके सारे जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं सारे सेफ हैं, और ये इंशाल्लाह आपको नुकसान नहीं देंगे। और दवाई आपको रिएक्शन कर सकती है, लेकिन इससे आपको कुछ नहीं होगा। आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट होगी, और आपकी कितनी भी कैसी भी खांसी होगी, आप इसको 1 दफा पियेंगे आपको पता चल जाएगा। दूसरी दफा बहुत से बहुत पी लेंगे तो आपकी खांसी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। बहुत से बहुत दिन में 1 दफा पी लें आप, शाम में लास्ट टाइम, लास्ट मोमेंट में बिल्कुल। और कैसी भी खांसी होगी इंशाल्लाह इससे आपकी खांसी बिल्कुल साफ हो जाएगी। जितना बलगम होगा, गले में खगार होगी, सीने में होगी, देखिए कितना खूबसूरत गोल्डन सा कलर आ गया है। और ये थोड़ा सा और पकेगा, और जब भी पानी थोड़ा कम हो जाएगा हम इसको निकाल लेंगे। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। ये हो गया तैयार, बॉईल आ गया इसके अंदर, पानी जल के कम हो गया। अब हम इसको निकालेंगे। ये नोश फरमाइए और खांसी से निजात पाइए। ये हो गया कहवा तैयार। अब ये नोश फरमाने के लिए तैयार है।